लाला लुलू लला। अरे पैसे गिर गए यार, जाके आराम से उठा लेता हूँ आराम से। अरे अंकल, यहाँ पर पैसे गिरे थे अभी मेरे। अरे यहाँ से जाओ, मुझे कुछ नहीं पता है। अरे अंकल सच में यहीं पे गिरे थे हमारे पैसे। आसमान में कितने अच्छे बादल है आज तो मजा ही आ गया यार। ये ऐसे नहीं मानेगा भाई, कल्लू एक काम कर यहीं पर लेट जा। हाँ भाई, क्यों नहीं, यहीं पे लेट जाते हैं आज। हाँ भाई, देखते हैं कब तक जाएगा ये। अबे क्या कर रहे हो, घर जाओ ना अपने अपने सभी। नहीं आज हम तो यहीं पे सोएंगे।